सबसे पहले मैं ईथरनेट केबल को क्रिम्प टूल से इसकी जैकेट रिमूव करूँगा। अब इसके बाद मैं सारी ट्विस्टेड वायर्स को अनट्विस्ट करूँगा, स्ट्रेट करूँगा। अब मैं इन वायर्स को इनके कलर सीक्वेंस में अरेंज करूँगा, जो कि है वाइट ऑफ ऑरेंज, देन वाइट ऑफ ग्रीन, ब्लू, देन वाइट ऑफ ब्लू, ग्रीन, देन वाइट ऑफ ब्राउन एंड ब्राउन। अब मैं जो एक्सेस वायर है उसको कट कर दूँगा क्रिम्पिंग टूल से। हेलो, गुड आफ्टरनून सर, जियो से बात करो। अब मैं इस सीक्वेंस कलर्ड वायर्स को मैं क्रिम्प करूँगा RJ45 कनेक्टर में। ओके जी, ओके, शुक्रिया। विद द हेल्प ऑफ क्रिम्पिंग टूल। ये मेरी क्रिम्प हो चुकी है। अब मैं दूसरी साइड भी सेम फॉलो करूँगा प्रोसीजर। हेलो, अच्छा, सॉरी, डन डन डन। जी जी जी। यहाँ पे मैं फिर से एक्सेस वायर को कट करने जा रहा हूँ। अच्छा, सॉरी सीक्वेंस में डन डन डन, सॉरी, कोई इशू नहीं सर, कोई इशू नहीं, डन, ठीक है। हेलो हेलो, गुड आफ्टरनून सर, जियो से बात कर रहा हूँ। प्रशांत सर बात कर रहे हैं। प्रशांत सर, आप जियो का वाईफाई यूज़ कर रहे थे ना, जो आपका बंद हो गया कनेक्शन, आप भी उसको कर चुके हैं, तो सर उसको बॉक्सेस पे। अब मेरे दोनों RJ45 इथरनेट केबल में क्रिम्प हो चुके हैं। अब इसको मैं लैन टेस्टर में टेस्ट करने जा रहा हूँ। तो आप जियो का वाईफाई नहीं यूज़ कर रहे हो? ओ सॉरी, मे भी हो सकता है वो पहले वाले कस्टमर यूज़ कर रहे थे। अरुण के नाम से तो कोई नहीं है ना आपका कनेक्ट? डन डन, ठीक है। और ये वर्किंग है।